ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਲਵੀਨ ਗਰੇਵਾਲ ਐਂਡ ਆਈ ਐਮ ਦਾ ਮੈਨੇਜਿੰਗ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਫੋਰ ਸ਼ੋਰ ਸਕਸੈਸ ਨਰਸਿੰਗ ਹਬ। ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਬੜੀ ਹੀ ਖਾਸ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨਾਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਜਿਸਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜਦ ਕਿ ਇੱਕ ਔਰਤ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਟਾਈਮ ਹੋਊਗਾ ਆਫਟਰ ਡਿਲੀਵਰੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹਜੇ ਬੋਰਨ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਇਗਜ਼ਾਮ ਲਿਖਣਾ। ਐਂਡ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ 3 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਟੂ ਲੁੱਕ ਆਫਟਰ ਹਰ ਡਾਟਰ। ਹਸ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੇ ਲਈ ਚੈਲੰਜਿੰਗ ਸੀ। ਐਂਡ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਕਾਲਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਹਾਂ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਫੈਮਿਲੀ ਟ੍ਰਬਲਸ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਵੀ ਮੈਂ ਮੈਨੇਜ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ, ਬਿਕੋਜ਼ ਐਨਕਲੈਕਸ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੱਗਣੀ ਆ, ਬਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਘਬਰਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਕਿਵੇਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰਾਂ। ਘਬਰਾਹਟ ਹੋਣੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਸ ਘਬਰਾਹਟ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਮੈਨੇਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਵਕਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਏਗੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਫੈਮਿਲੀ ਇਸ਼ੂਸ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਸ ਕੁੜੀ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਜਿੰਨੀ ਲਗਨ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਪੋਰਟ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਐਂਡ ਤੱਕ ਦੇਖਣਾ ਅਤੇ ਸਟੇ ਟਿਊਨ ਵਿਦ ਸ਼ੋਰ ਸਕਸੈਸ ਨਰਸਿੰਗ ਹੱਬ। ਐਂਡ ਨਾਓ ਲੈਟਸ ਵੈਲਕਮ ਮਨਜਿੰਦਰ ਕੌਰ। ਹੋ ਮਨਜਿੰਦਰ, ਹਾਓ ਆਰ ਯੂ? ਹਾਏ ਅਲਵੀਨ, ਆਮ ਗੁੱਡ, ਹਾਓ ਆਰ ਯੂ? ਆਈ ਐਮ ਗੁੱਡ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ ਮਨਜਿੰਦਰ, ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਪਾਸ ਹੋਏ ਨੂੰ। Thank you so much. It was all because of you and so. You're welcome. ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬੜੀ ਇਨਸਪਾਇਰਿੰਗ ਸਟੋਰੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਹੁਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬੜੇ ਛੋਟੇ ਨੇ। ਐਂਡ ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਨੂੰ ਮਨਜਿੰਦਰ, ਟੂ ਬੀ ਓਨੈਸਟ, ਬਹੁਤ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਫੋਨ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਲਵੀਨ ਐਕਚੁਲੀ ਵੀ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਘਰ ਦਾ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਜੋਬ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲਾਈਕ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣੀ ਡਿਲੀਵਰ ਕੀਤਾ ਬੱਚਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਜਾਂ ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ, ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਮੈਨੇਜ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ। ਸੋਚ ਕੇ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਐਨਕਲੈਕਸ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ, ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, ਨਹੀਂ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੇ ਉਹ ਪਾਸ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਹੈਲਪ, ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਹੈ ਨਾ, ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਏ ਆ ਇਨਲੋਜ਼ ਆਏ, ਹੈ ਨਾ, ਇੱਥੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਘਰ ਮੈਨੇਜ ਕੀਤਾ, ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੁਣ ਸਿਰਫ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ, ਰਾਈਟ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕੀਤਾ। ਐਂਡ ਆਈ ਨੋ ਫੈਮਿਲੀ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ, ਇੱਕ ਹਸਬੈਂਡ ਸੀਗੇ, ਬਟ ਹੀ ਡਿਡ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਜੋਬ, ਹੈ ਨਾ, ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਇਗਜ਼ਾਮ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਜ਼ ਅ ਫਾਦਰ ਰੋਲ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲੇ ਘਰ ਵੀ ਸਾਂਭਣਾ ਸੀ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਂਭਿਆ, ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ। ਬਹੁਤ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਿੰਗ ਸਟੋਰੀ ਆ। ਸੋ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਮਨਜਿੰਦਰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਪ ਐਂਡ ਡਾਊਨਸ ਲਾਈਫ ਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਡਰ ਲੱਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰੂੰਗੀ, ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਮੈਨੇਜ ਕੀਤਾ? First of all, thank you so much for saying that it was motivating. But the thing is, main bhi unna baaki bachche vaangu main bhi bahut nervous sigi. Ek te anxiety hundi hai ki first time mom bani si, kuch nahi pata si. Mummy papa da visa bhi apply kita, oh bhi matlab waiting ch chal reha si 7 month to. Te jadon delivery ho gayi, ਪਰ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਤੇ ਪੈਣਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਇੱਕ ਐਨਜਾਇਟੀ ਉਹ ਸੀਗੀ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਬੀਂਗ ਮੋਮ, ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਆਪੇ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ। ਦੂਸਰਾ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਐਨਪਲੈਕਸ ਆ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਟਾਰਗੇਟ ਸੀਗਾ ਪਹਿਲਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਮੇਰੀ ਪਲੈਨਿੰਗ, ਮਤਲਬ ਬਿਫੋਰ ਹੈਵਿੰਗ ਬੇਬੀ, ਕਿ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਆਉਣਗੇ, ਉਹ ਬੇਬੀ ਦੀ ਕੇਅਰ ਕਰਨਗੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੜੂੰਗੀ। ਬਟ ਇਟ ਡਿਡਨਟ ਹੈਪਨ। ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਐਨਜਾਇਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਬੈਠੀ ਮੈਂ ਬੇਬੀ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਦਿਮਾਗ ਮੇਰੇ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 2 month 3 month ਰਹਿ ਗਏ ਸੀਗੇ ਬਿਫੋਰ ਗਿਵਿੰਗ ਐਗਜ਼ਾਮ। ਤੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਕੀ ਆ, ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ ਹੁਣ ਕਰ ਲੈ, ਮਤਲਬ ਇਟ ਵਾਜ ਨਾਟ ਈਜ਼ੀ, ਮਤਲਬ ਸੁਣ ਕੇ ਸਾਊਂਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪੋਸੀਬਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੇਬੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਸਾਂਭ ਲਓਗੇ ਨਾ। ਤੇ ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਨਗੇ, ਸਰਬ ਨੇ ਮੇਰੀ
असेसमेंट की थी सी जे मैनू तुसी गाइड करोगे आई फील लाइक मेरी एल्डर सिस्टर वांगू उन्होंने गल की सी एज ए टीचर वांगू गल नहीं की सी फॉर्मल नहीं सी मैं उन्होंने सारी सिचुएशन दसी आई वॉज नॉट इवन 6 weeks एट दैट टाइम वैन आई हैड माई असैसमेंट मेरे हसबेंड कहते मैं ऑफ ले लूंगा अपने काम तो ते उन्होंने ऑफ लिया मतलब फर्स्ट डे ऑफ क्लास तो मैं क्लास लगाउंदी सी मेरे हस्बैंड टोटली बेबी वल ध्यान सीगा उन्होंने इवन ड्यूरिंग क्लासेस मैं ब्रेस्ट पंप भी करती सी कैमरा ऑफ करके क्लास विच भी ते ओ सारा काम उही करदे सीगे फीडिंग भी करनी बेबी नूं संभालना भी जे रोंदी सी उही उही जरूरत सी मैं सिर्फ ते सिर्फ अपना स्टडी वाल फोकस किया नॉट इवन टेकिंग कॉल्स फ्रॉम द हाउस मतलब जो करते मेरे हसबेंड फोन से दिखा देंगे क्यों देखो पढ़ रही है ते तुसी मेरे ना गल कर लो बेबी देख लो मतलब उन्होंने भी नवा बेबी देखने का उन्होंने भी बड़ा चा बेबी देख रहा ते मतलब डिस्टर्बेंस बिल्कुल भी नहीं सी 12 घंटे तो 14 घंटे मैं लगातार बैठ के पढ़ती सी जो तो मेरी हद मुक जाती सी कि मैं हूं डाने फिर मैं उठ के जाती सी रूम दे विच बेबी नूं देखदी सी उहदे नाल थोड़ा जिहा खेल जदों मैनूं लगदा सी कि आई नीड अ ब्रेक उदों मैं बेबी कोल देखण जाती सी बाकी सारा मेरे हसबैंड ने देख मतलब टेस्ट दिता आ मेरे नाल बराबर मतलब मैं सिर्फ पढ़ रही सी बाकी सारा घर का काम मेरे हसबैंड देखते सी इवन आई वॉज नॉट इवन कुकिंग आपां टिफिन दी सर्विस लै ली सारा काम उन्होंने देखा मैं सिर्फ स्टडी की मैं अपने आप क्रेडिट नहीं दिंदी इट वाज ऑल माय हस्बैंड देखो एग्जाम ना कल्ला एक स्टूडेंट का नहीं हुंदा मैं बार बार यही गल करदी हां ए एग्जाम सारी फैमिली दा मैनू भी याद है कि जदों मैं भी पढ़दी सी मेरे हसबैंड वाज द ब्रेड विनर ओह उन्होंने काम किया राइट क्योंकि मैं भी आपदी जॉब तो छुट्टियां लईयां होईयां सीगियां एंड मेरे मदर इन लॉ ही शी टुक केयर ऑफ माई सन ठीक है ना वह भी 1.5 साल का सीगा एंड शी टुक केयर ऑफ माई किचन एंड मैं सुबह 6 बजे चली जाती सी शाम 6-7 बजे आँदी सी रोटी खा के फिर लग जाती सी एंड ये चीज़ हरेक लई हुंदी आ जिहड़ा इकल्ले इकल्ले फैमिली मैंबर दा टेस्ट आ ते मैनू पता है कि जदों मैं पास हुई तो उन्हां नूं लग्या कि असीं पास हो गए असी साडा जिहड़ा असी इन्नी मेहनत कीती असी बच्चा देखिया असी असी घर दा सारा वह भी बजुर्ग हो रहे ने है ना एट दैट सेम टाइम जिवें तुहाडे हसबैंड नूं ही इज़ अ फ्रैश फादर एज वैल राइट उन्हां नूं कुछ नहीं पता एक्सपीरियंस बट the way the family supports the student like oh addi cheez oh ta winner oh addi khushi ek jit layi oh keh dende ne ke tusi apna lakshya tay kar liya te jadon tuhandi inni vadiya preparation aa tuhandi support aa tuhandi family tuhanu kaun successful achievement layi kaun rok sakda hai na eh bahut vaddi den hundi aa सो कि तुहाडा जिवें हुण टाइम टेबल हुण मोस्टली स्टूडेंट्स का यह क्वेश्चन होएगा कि हाँ जी भी वाओ कितना वधिया तुसीं मेहनत कीती शायद असीं भी ये अपने आप नूं एवें करांगे बट टैल मी हाउ वॉज योर होल डेज स्केड्यूल कि किवें तुसीं तैयारी कीती व्हेन आई वाज टेकिंग क्लासेस फ्रॉम यू गाइस मैं बस तुहाडी क्लास तों बाद उहनूं रिपीट करदी सी बाद मेनू लगा कि आई नीड समथिंग एक्सट्रा फिर मैं तुहाडे कोलों हेल्प मंगी सी तुहाडे कोलों काउंसलिंग लई सी प्रॉपरली कि मेरा स्केड्यूल बना दो प्लीज कि मैनू प्रैक्टिस भी करनी आ ते आई रिमैंबर कि तुसी मैनू कहा सी कि मॉर्निंग उठ के सब तो पहला पहला 100 क्वेश्चन करने आ ते मैं उसी दिन तो शुरू करते सीगे इट वॉज मोर दैन 1 month कि मैं सवेरे जो बेबी नू फीड करा रही होंगी सी 6 बजे भावे 5 बजे जो भी मेरा स्केड्यूल कोई नहीं सीगा बेबी दे अकॉर्डिंग सी बेबी जो उठती सी मैं उन्हें फीड करांदी करांदी नाल फोन ते अपने आचर दे क्वेश्चन करदी होंगी सी ते मैं कंप्लीट कर लेने बेबी ने सोच पूरे कंप्लीट कर लेने फिर मैं उठ के अपना मॉर्निंग स्टार्ट करदी सी जिवें फिर सारा फ्रैश होके खाना खा के फिर बैठ जाना क्लासेस क्लास अटेंड करनी क्लास तो पहला भी प्रिपेयर करती सी तुसी पहला स्लाइड्स भेज दियो उन्हें प्रिपेयर करती सी ताकि क्लास दे विच जे मैनू कुछ नवा लगे ताकि आई कैन आस्क क्वेश्चंस ते उस तो बाद मैं जो क्लास खत्म हो जाती सी तुहाडी क्लास नू अपने मतलब फिर दोबारा तो अपने आप नू पढ़ाउंदी सीगी जिहड़ी क्लास एक बार खत्म हो गई उस तो बाद जिहड़े तुसी मॉर्निंग च क्वेश्चन मैनू कहंदे सी मैं ओहदे रैशनल्स पढ़दी सी कि मैं कित्थे रोंग आ ਤੇ ਉਹ ਰੈਸ਼ਨਲਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਐਸਚਨ 75 ਕੁਐਸਚਨ ਐਕਸਟਰਾ ਕਰਦੀ ਸੀਗੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੀ ਰੂਟੀਨ ਸੀਗੀ ਕਿ 75 ਇਨ ਦਾ ਮਾਰਨਿੰਗ ਤੇ 75 ਬਿਫੋਰ ਸਲੀਪਿੰਗ ਦੋ ਵਾਰੀ ਮੈਂ 75 ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਦੀ ਸੀ ਵਿਦ ਰੈਸ਼ਨਲਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਹੀ ਉਹ ਮਤਲਬ ਆਪਣਾ ਦਿਨ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਦੀ ਸੀ
वेरी वेरी नाइस मनजिंदर, बहुत ही मैनूं अपना टाइम भी याद आ रहा वा। एग्जैक्टली जिवें किन्नी मेहनत हुंदी आ कि मैं भी मेरा भी टाइम टेबल मैं ट्राई करदी हुंनी आ कि जदों मैं सारिआं दा टाइम टेबल बनावां अकॉर्डिंग टू देयर वर्क एंड जिवें तुसीं काम ते सीगे ते मैनूं एग्जैक्टली मैनूं लग्गिआ कि शायद मनजिंदर उवें काम कर सकदी आ ते एग्जैक्टली उही वाला दित्ता ते आई एम सो हैप्पी कि तुसीं फॉलो कीता। गल इह आ कि स्टूडेंट्स नूं सारे टीचर सेम ही गाइड करदे आ, गल राइट एट द एंड उत्थे मुक जांदी है कि फॉलो डायरेक्शंस किन्नियां क हुंदियां ने, ठीक है ना। एंड जदों तुसी फॉलो करते हो तो डेफिनेटली तुहाडा रिजल्ट तीर निशाने ते ही लगदा है। बहुत राइट बहुत खुशी हुंदी है टीचर नूं भी कि जदों जिन्नी तुसी मैनू पेपर पास करन दी खुशी है, मैनू लगदा कि इन्नी दोनों तुहानू भी होगी, सरब नू भी होगी। जदों तुसी गाइड कीता ते असी ओनू फॉलो कीता ते टेस्ट मेरा क्लियर होया, पर खुशी तुहानू दोनों नू हुई होगी कि तुसी बहुत भी ज्यादा, हाँ जी, ये हुंदा है कि जदों स्टूडेंट पास करदे ने कैवें लगदा हुंदा कि असी ओ एग्जाम च राइट बैठे हाँ, ते सानू जदों सानू भी बहुत काली हुंदी है कि नहीं यार भी हर वार असी ही लिख रहे हुंने हैं एग्जाम अपने स्टूडेंट दे दिमाग चो, है ना, भी राइट इस वार साडा की रिजल्ट है, इस वार की आ, एवें लगदा ना भी ओ चीज़ बहुत ज्यादा एक ऑरगेनिक जी फीलिंग आ। ये चीज़ बयान करनी मैनू भी औखी हो रही है राइट नाउ, है ना, बहुत खुशी हुंदी है मनजिंदर। पर ये सारी जगह नहीं है, मतलब तुसी दोनों जो फील करते हो अपने स्टूडेंट्स नहीं, वो सारे टीचर्स फील नहीं करते, बाकी होर इंस्टीट्यूट भी है गया, दे जस्ट टॉट इन द क्लास एंड दे डोंट केयर इफ यू आर वर्किंग ऑन इट और नॉट, दे डोंट गिव यू स्केड्यूल, दे डोंट गिव यू फॉलो अप। पर जदों असी मैम मैनू याद है कि साड़ी टाइमिंग भी अलग है, मैं बीसी चा तुसी ओंटारियो चो अल्बर्टा चो, मैं टेक्स्ट करना राती 12 बजे, तुहाडे उधर 3 बजे हुंदे, दैट वाज एम्बैरेसिंग टू डू। बट मैं जदों मॉर्निंग छुट्टना 6 बजे, वो मेरे कोल ओहदा आंसर हुंदा सीगा, मतलब इदां दा स्केड्यूल है, इदां दी मैनू नहीं लगदा सर्विस कितें होर मिलदी होगी कि तुसी राती मैसेज कीता सुबह उठते नूं तुहानूं मैं ओहदा आंसर मिलेगा। थैंक यू सो मच मनजिंदर, बट मेरा वही क्वेश्चन सीगा भी हाउ दिस योर सक्सेस हेल्प यू एंड विल यू रेकमेंड इट एंड हाउ वी आर डिफरेंट इन योर सक्सेस एंड हाउ वी टुक पार्टिसिपेट इन योर सक्सेस। आई थिंक इट्स ऑल अबाउट यू गाइज, आई कुडंट डू इट बाय माई सेल्फ बिफोर लाइक विदाउट यू गाइज। जितना भी तुसी गाइडेंस देंदे हो, इट फील्स लाइक आई एम एट होम। आई वॉज एक्चुअली एट होम बट आई वॉज वर्किंग विद माई एल्डर सिस्टर, दैट वी हैड अ कॉमन गोल कि अपा दोनों ने ये अचीव करना है ना। कोई भी क्वेश्चन सीगा, इवन मैं कई सिली मिस्टेक्स भी कीतियां, वो भी मैनू, पर एम्बेरसमेंट फील नहीं होंगी। आई टुक इट एज ए लाइक अ पॉजिटिव पॉइंट कि शी इज ट्राइंग टू इम्प्रूव मी ना, मैं इनू इम्प्रूव करना है। ते एक तुहाडी जिहड़ी असैसमेंट करन दा तरीका आ, असैसमेंट री असैसमेंट, फिर उहनू फीडबैक दे के बच्चे नू दोबारा पुछना कि हुण किन्नी इम्प्रूवमेंट हुई है, हुण किन्नी परसेंटेज आ गया, दैट इज सो गुड। मैं तुसी मनोगे नहीं कि मैं किन्ने जाने अपनी फेसबुक पोस्ट पाई, मेरे जिन्ने फ्रेंड्स ने पुछया कित्थों लई है, मैं आई सेड कि उहनां कोल जाओ, यू विल डेफिनेटली बी एन आर। तुसी सोच नहीं सकते, जिदा फ्रेंड्स पढ़ते हैं उदा तुसी पढ़ाने हो कि मैनू कोई भी प्रॉब्लम मैं क्लास भी पूछ सकती हूँ बिना झिझक। मैनू ये नहीं है कि मेरी क्लासमेट्स की कहेंगे, मेरी टीचर मेरी बेइज्जती कर दूंगी, नो, यू टुक इट एज ए पॉजिटिव कि कोई पूछ रहा तो इनू कोई प्रॉब्लम है उस जगह च, तुसी उसी तरह सॉल्व कर दो प्रॉपरली। ते जिहड़ी डिफरेंस यू मेक फ्रॉम अदर इंस्टीट्यूट इज डूइंग द असैसमेंट री असैसमेंट एंड टेकिंग दोज फीडबैक्स अगेन एंड अगेन, दैट इज रियली हेल्पफुल इन द एंग्लिश। थैंक यू सो मच मनजिंदर फॉर योर काइंड वर्ड्स एंड एट द एंड मनजिंदर तुसी की साडे स्टूडेंट्स नू टिप्स देना चाहोगे एग्जाम दे प्रोस्पेक्टिवली टू डू एंड डोंट्स जेडे कि हुण रीसेंटली एग्जाम लिख रहे ने। I would say be consistent. If you have a goal, just be consistent with it. And if you need help, ask for it. Be confident and ask questions. If you know the answer, that means you are gaining that confidence or boosting that confidence. If you don't know, you will learn. And you don't know how much your other classmates know. You will learn a lot from your classmates. And it all happened without like, with asking the questions. If you keep asking the question, if you don't know, and I remember I had a problem with pharma that I don't have anymore because of you guys.
कार्डियो दी फार्मा, ओ माय गॉड, आई कैन लाइक आई कैन आई कुडंट एक्सप्लेन इट मच। में हुन मैं टिप्स ते आ मैनू कोई भी कुछ भी पूछे, साइड इफेक्ट्स और दे नेम सारे कुछ, आई कुडंट लाइक फॉरगेट इट फॉरएवर। ते आई वुड से कि बी कंसिस्टेंट एंड बी कॉन्फिडेंट। इफ यू डोंट नो जस्ट आस्क, इफ यू नो जस्ट आस्क, जस्ट टू क्लैरिफाई योर डाउट्स। एंड इफ योर कॉन्सेप्ट आर क्लियर, दोज कॉन्सेप्ट आर ओनली बी क्लियर इन द क्लास। इफ योर कॉन्सेप्ट आर क्लियर, यू विल विन टेस्ट। दैट टेस्ट वॉज नॉट दैट हार्ड, आई वुड से, बिकॉज माई कॉन्सेप्ट वर सो क्लियर एंड आई वॉज कंसिस्टेंट विद माई प्रैक्टिस। इट्स ऑल बिकॉज ऑफ यू, बिकॉज यू टोल्ड मी टू डू दैट। या थैंक यू सो मच मनजिंदर। एंड यस, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट तुसी आज मैनू सारी दर्शकों नू दसिया कि एक ना बेसिक क्लीयर होना बहुत जरूरी आ। मैं हमेशा ही क्लास दे विच भी बार बार ये चीज़ हुंदा है कि प्लीज़ रट्टा ना लायो, मैनू 100 क्वेश्चन पूछ लो, बेसिक क्लीयर हो गया ना ਤੁਹਾਡਾ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਫੱਟੇ ਚੱਕ ਦੇਣੇ ਆ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟੈਸਟ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਨੌਲੇਜ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਆ ਕਿਤੋਂ ਵੀ, ਕੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਪਲਾਈ ਉਦੋਂ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਸਿਕਸ ਕਲੀਅਰ ਨੇ। ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਮਨਜਿੰਦਰ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਬੀਇੰਗ ਫੋਰ ਬੀਇੰਗ ਸੋ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਟੂ ਅਦਰਸ। ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਾਸ ਕੀਤਾ, ਵੀ ਵਿਸ਼ ਯੂ ਅ ਗੁੱਡ ਲੱਕ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਗੁੱਡ ਲੱਕ ਚਾਰਮ ਸੀਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਕੰਗਰੈਚੁਲੇਟ ਨੋਟ ਟੂ ਯੂ ਬਟ ਤੁਹਾਡੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪਿਕਚਰ ਲਾ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਹੀ ਪਾਸ ਦ ਇਗਜ਼ਾਮ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਲੱਗਿਆ ਜਦੋਂ ਜਿਵੇਂ ਇੰਨਾ ਸਪੋਰਟਿਵ ਪਾਰਟਨਰ ਜਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ, ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਲੱਗਦਾ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵਧਾਈਆਂ ਲੱਗਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਨੂੰ। ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਮਨਜਿੰਦਰ ਫੋਰ ਕਮਿੰਗ ਹੀਅਰ ਟੂਡੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਗਾਈਜ਼।